वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे। आज हम i7 11 जनरेशन की रैम अपग्रेड करने वाले हैं। इसको हम ओपन करते हैं और इसकी रैम को अपग्रेड करते हैं। तो ये HP का मॉडल आप देख सकते हैं। सबसे पहले हम आपको इसका मॉडल नंबर दिखा देते हैं। ये आप देख सकते हैं 15-EG लैपटॉप का मॉडल है। तो हम इसको ओपन करते हैं और इसकी रैम अपग्रेड करते हैं। तो फ्रेंड, जैसा कि आप देख सकते हैं, अब इस लैपटॉप में ऑलरेडी 8 GB रैम है, तो हम इसको अपग्रेड करके 16 GB पे करना चाह रहे हैं। तो इसके लिए हमने हेमकॉम की हाई क्वालिटी चिप मेमोरी मॉड्यूल, ये हम 3200 मेगाहर्ट्ज़ वाली रैम इसमें यूज़ करेंगे। जो हम इसमें 8 GB की दो रैम लगाएंगे तो हमारी 16 GB रैम हो जाएगी। तो आइए हम इसको ओपन करते हैं लैपटॉप को और देखते हैं कि इसमें पहले से 4 GB की एक स्लॉट लगी है या 8 GB की एक स्लॉट लगी है। तो इसको अपग्रेड करते हैं। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं हमने इसका कवर रिमूव किया है और हमारे सामने ये 4 GB के दो स्लॉट इसमें लगी हुई हैं। तो अब हम इनको इसमें से रिमूव करते हैं और इसमें न्यू रैम 8 GB की ऐड करते हैं। तो सबसे पहले करने वाला काम हम इसकी बैटरी को रिमूव करेंगे, क्योंकि कभी भी लैपटॉप में बैटरी लगी होगी तो रैम हम नहीं लगाएंगे, इससे हमारा लैपटॉप शॉर्ट हो सकता है। दोस्तों, जैसा कि आप देख सकते हैं हमने इसमें रैम न्यू ऐड कर ली है। अब हम बैटरी को वापस इसमें फ़िक्स कर रहे हैं। बैटरी को फ़िक्स करने के बाद हम इसका डिस्प्ले लेंगे और देखेंगे कि हमारी रैम 16 GB हो चुकी है। न्यू रैम ऐड करने के बाद इसका डिस्प्ले कुछ सेकंड के लिए लेट आएगा, तो आपने परेशान नहीं होना और वेट करना।